जैसे कि आप लोग को पता ही है Reloading. कि इस गेम में हम लोग होयसाला एम्पायर्स के बहुत ही ब्यूटीफुल जंगल्स को एक्सप्लोर कर रहे हैं क्योंकि माना जाता है कि इस ऑस्ट्रेलिया से पे और उसको टुकड़े को इस Cover me. को ढूंढना है। पिछले एपिसोड्स में आप लोगों ने Clear. कैसे हम लोग लड़ते लड़ते इस Reloading. तक पहुंचे। हम लोगों ने एक स्टोर से डिस्क को चुराया जिसके थ्रू में उसी के अंदर 3 परशुराम जी की बो एंड एरो, तीसरा वेपन था शिव जी का एक्स। तो ये है होयसाला एम्पायर जिस जगह पर गणेश जी के उस टस्क को छुपाया गया है। उसको No mercy. ये जो आप सामने Cover देख me. पा रहे हो ये वाली यहाँ पर ना टोटल 3 टाइप के वाटरफॉल्स हैं जैसे नंबर 1 Blue team victory. 1 और 2 को हमने एक्टिव कर दिया है क्योंकि